الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. صدق الله العظيم. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے آپ تمام احباب بخیر وافیت ہوں گے. اللہ رب العزت آپ سب کو سلامت رکھے، ہر طرح کی آفات، مشکلات اور مصیبتوں سے اللہ رب العزت آپ سب کی حفاظت فرمائے، اور جو بھی کسی قسم کی بیماریاں تکالیف ہیں اللہ رب العزت انہیں آسانی اور صحت، تندرستی، سلامتی کے اندر تبدیل فرمائے. پہلا موقع ہے کہ پروگرام گفتگو میں آپ لوگوں سے گفتگو کرنے کا ایک موقع مل رہا ہے. یوزلی عمومی طور پر مفتی صاحب یہ پروگرام کیا کرتے ہیں، ظاہر ہے وہ اپنی مصروفیات کی بنا پہ موجود نہیں ہیں، تو کچھ عمومی طور پہ میں بھی ڈیورنگ دا ویک کافی مصروفیت ہوتی ہے، مگر آج یہ بالخصوص اس پروگرام کے لیے آپ سے گفتگو کرنے کا یہ موقع مل رہا ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہم سب کے لیے آسانی اور خیر و برکت کا معاملہ فرمائے. ناظرین کرام، ہماری سوسائٹی کے مختلف ایشوز ہوتے ہیں، مختلف مسائل ہوا کرتے ہیں، اور ہم ان کے حوالے سے بات چیت کیا کرتے ہیں، لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جن کو یوں سمجھ لیجئے کہ ان پہ بات کی نہیں جاتی، لیکن اندر سے سارے ان چیزوں سے تنگ ہیں. ہر کوئی اپنی اپنی جگہ پہ اس چیز سے جان چھڑانا چاہتا ہے، لیکن پھر دیکھا دیکھی اور ایک مقابلے کی فضا ہونے کی وجہ سے سارے اس کام کے اندر پڑے بھی رہتے ہیں، کیونکہ کون وہ پہلا قدم اٹھائے، کون ہمت کرے، یہ بڑا مسئلہ ہوتا ہے، یہ بڑا مشکل لگتا ہے. اور یہ مسئلہ کیا ہے؟ یہ شادیوں کے اخراجات کے حوالے سے ہے. آج کل ہمارے یہاں پاکستان کے اندر بھی، ادھر ادھر بھی آپ دیکھیں تو شادیوں کا ایک سیزن ہوتا ہے، اس میں سرما کے آغاز سے، اور اس کے اندر پھر مختلف اخراجات شادیوں کے، اس کے اوپر ایک مقابلے کسی فضا بنی رہتی ہے. اور اگر آپ دیکھیں تو ریسنٹلی کچھ شادیاں جن کو کافی زیادہ شہرت ملی ہے، وہ پاکستان کے اندر بھی اور کچھ انٹرنیشنل ادھر ادھر نیوز کے اندر وہ چلتی رہی ہیں، اس میں اربوں روپے لگنے کی باتیں ہوتی ہیں، یعنی لاکھوں کروڑوں تو چھوڑیں، اربوں روپے لگنے کی بات ہو رہی ہوتی ہے. اور ظاہر ہے کہ جب نوجوان بچے بچیاں وہ ایک طرف تو ڈراموں کے اندر، فلموں کے اندر شادیوں کے مختلف طرح کے فنکشنز کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، پھر اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنی سوسائٹی کے اندر جو بڑے لوگ جن کو سمجھا جاتا ہے، وہ سیاسی رہنما ہوں یا سماجی رہنما ہوں، جب ان کے بچے بچیوں کی شادیوں کو وہ دیکھتے ہیں اور اس کے اوپر ہونے والے اخراجات کو ملاحظہ کرتے ہیں، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ اپنے ارد گرد رہنے والوں میں سے کوئی جو بڑے ملک صاحب، راجہ صاحب، چودھری صاحب ہوتے ہیں، ان کی شادی پہ ہونے والے جو اخراجات کو محسوس کرتے ہیں، تو اس کے بعد پھر وہ بھی چاہتے نہ چاہتے ہوئے اسی دوڑ میں لگ جاتے ہیں، اور اس کے اندر کبھی تو بچے اس دوڑ میں لگتے ہیں اور کبھی والدین کی ضد آڑے آ جاتی ہے. بچے کہتے ہیں کہ جی ہمیں شادی کرنی ہے، شادی کی ایج ہوئی ہے، میں راضی ہوں، لڑکی راضی ہے، میں راضی ہوں، لڑکا راضی ہے، ہمیں شادی کرنی ہے. لیکن والدین کہتے ہیں کہ ابھی تو ذرا اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو لو، شادی کہاں پہ کرائیں گے، کون سا حال بک کریں گے، ہمارے پاس پہلے ہی کتنے اخراجات کے حوالے سے مسائل ہیں، اور تم اوپر سے یہ ابھی فوراً شادی تھوڑی ہوتی ہے، کام شام شروع کرو، دو تین سال لگاؤ، محنت کرو، اتنی ساری سیونگ ہو، پھر جا کے شادی کی بات کرنا، تاکہ پھر ہم شادی کریں تو پتہ چلے کہ شادی کی ہے. ایسے تھوڑی ہے اٹھ کے شادی کر لی اور پھر لوگ کیا کہیں گے، ایسے تم خاندان کے سامنے، لوگوں کے سامنے ناک کٹوا کے رکھ دو گے، انہوں کہیں گے جی بچہ بس انہوں نے اس سے جان چھڑائی ہے، بچی کو بوجھ سمجھ رکھا تھا، اس سے جان چھڑائی ہے، اور بس ایسے کیسے اس کو فارغ کر دیا. تو ایسے تو نہیں ہو سکتا نا، تو تمہیں محنت کرنی پڑے گی، کام کرنا پڑے گا، اتنی سیونگ کرنی پڑے گی، اور بس اوقات والدین کے ساری زندگی گزر جاتی ہے. وہ جیسے ہی بچیاں بچے پیدا ہوتے ہیں تو یہ فکر آہستہ آہستہ جو جو بچے بڑے ہوتے چلے جاتے ہیں، یہ فکر کھاتی چلی جاتی ہے کہ یہ ماشاء اللہ چار پانچ بچے ہیں، ان کی شادیاں جو کرنی ہیں تو ہر ایک کے اوپر اتنے سارے اخراجات آنے ہیں. تو وہ اس وقت سے مائیں وہ سونا بنانا شروع کر دیتی ہیں بچیوں کے لیے، کچھ نہ کچھ اس کو سنبھالنا شروع کر دیتی ہیں، اور اسی طرح سے جو والد ہے
वो अपने खराजात अपने कमाई में से जहाँ तक उसके लिए मुमकिन हो, तो वो सेविंग का एक बड़ा हिस्सा इस हवाले से होता है कि जब बच्चे बच्ची की जब शादी करनी है तो उसके ऊपर ये खर्चा हमें करना है। अच्छा, ये तो एक पहलू है, मैं कुछ उन चीज़ों का भी जिक्र करूंगा जिसके ऊपर ये हम खर्च कर रहे होते हैं, और फिर आप भी इस गुफ्तगू के अंदर हिस्सा ले सकते हैं और समझ सकते हैं कि किस तरह से ये होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। लेकिन ये एक ऐसी दौर है कि जो ख़त्म होने का नाम नहीं लेती, हर कुछ अरसे के बाद एक नया ऐसा तरीका एक कार इजाद किया जाता है कि जो दूसरों को मजीद मुकाबले की दावत देता है। कुछ अरसा कबल यहाँ से अलबन ब्रेंटफोर्ड या कहाँ से वो नौजवान गए पाकिस्तान के अंदर, उन्होंने जाके शादियां की, तो लोग तो बड़ी बड़ी कारें हायर करते हैं ना बारात वगैरह के लिए, और उसके लिए फलानी गाड़ी और फलानी महंगी गाड़ी और इतनी लंबी इतनी चौड़ी इतने फलाने मॉडल की वो गाड़ियां। उन्होंने कहा कि ये तो सारे करते हैं, हम जरा इससे आगे निकल के एक और नया काम करते हैं। तो उन्होंने हेलीकॉप्टर हायर किए, उन्होंने कहा इसके ऊपर बारात जाएगी हमारे, और वो हेलीकॉप्टर के ऊपर बारात लेके गए। जब अपने इलाके में पहुंचे तो वहां पे पैसे निचावर किए, कहीं पर डॉलर निचावर हो रहे हैं, कहीं पर रियाल निचावर हो रहे हैं, कहीं पर दिरहम निचावर हो रहे हैं। ये वो सारी जिंदगी जो एक मेहनत की, अब वो हलाल तरीके से है या किस तरीके से है वल्लाहु आलम बिस्सवाब, लेकिन वो फिर उस मुकाबले के अंदर आकर ना कि पता चले कि लड़के ने लड़की ने अपनी जिंदगी बाहर गुजारी है अब, या उनके वालदेन ने बाहर गुजारी है, तो अब जब वो आए हैं शादी करने के लिए तो उसके अंदर ये कुछ हुआ और इतना ऐसी शादी हुई कि बस जरा बात ही ना कीजिए। और अगर यहाँ की बात कर लेते हैं तो यहाँ हमारे यहाँ लोकल शादियाँ होती हैं, तो पहले ये होता था कि जी चले जो मस्जिद के अंदर निकाह हो गया, जो करीबी हाल है उसके अंदर निकाह हो गया, अब तो जो लोकल हॉल्स हैं उनके अंदर शादी करना भी बसा औकात स्टेटस के मुताबिक नहीं समझा जाता। अब ये होती है कि कोशिश के जरा शहर से बाहर जहाँ पे लड़के वाले भी पहुंचने में उनको भी जरा मजा आए, पहुंचते पहुंचते टाइम लगे, लड़की वालों को भी वहां पहुंचते पहुंचते जरा टाइम लगे, और वहां पे कोई बड़ा सा हॉल उसको हायर किया जाए और उसके ऊपर खर्चा किया जाए, और बसा औकात ऐसे जगहों को बाकायदा हायर कर लिया जाता है कि जो अगर फंक्शन में कुछ दिन चलना है तो वो वहां पर उसके मुताबिक उनकी फैमिलीज वहां पे मौजूद हों, गेस्ट मौजूद हों, और वो फंक्शन चलता रहे, और उसके अंदर रात को मुख्तलिफ तरह की महफिलें लग रही हैं, हर इवनिंग एक नया ट्रेंड है, एक नई महफिल है, और उसके मुताबिक ये समझा जाता है कि हम कोई बहुत ही कोई कमाल की चीज कर रहे हैं। अच्छा देखिए, इसमें दो पहलू आ जाते हैं ना, एक तो ये होता है कि बंदा ये कहे कि जी शादी बिल्कुल ही उसके ऊपर किसी किस्म का खर्चा ना करें, आप अपनी खुशी का इजहार ना करें, जरूर करें, उसमें कोई कबाहत नहीं है, कोई हरज नहीं है, खुशी का मौका है, आपने कमाया है, मेहनत की हुई है, आप उस पर खुशी का इजहार करना चाहते हैं, जरूर करें, लेकिन उस खुशी के अंदर भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुछ हुदूद रखी हैं, और ये जो हुदूद रखी है ना ये हमारे अपने फायदे के लिए रखी है नाज़रीन किराम। वो जो वहां पे आप जिनको दिखाने के लिए इतना कुछ करते हैं ना, वो वहां पे बैठ के भी कोई ना कोई नुक्ताचीनी कर लेते हैं। अरे वहाँ हाल तो बड़ा कराया है, देखिए खाने का मजा नहीं है, इस हाल के खाने का मजा नहीं है, कोई पैसे बचाए इन्होंने, वो इतनी डिशें आप ला के उनके सामने रख लें, वो कहेंगे ये इतनी सारी डिशें तो हैं, लेकिन वो जो फलानी डिश है ना वो तो बड़ी कीमती डिश है, वो इन्होंने नहीं ऐड की, ताकि कोई 5 पाउंड बच जाए, कोई 10 पाउंड बच जाए, उसके अंदर बचत करा ले। यानी कोई ना कोई जिनको आप इम्प्रेस करने के लिए इतना कुछ करते हैं ना, वो कोई ना कोई नुकता निकाल लिया करते हैं। सो डोंट लिव फॉर देम, उनके लिए आप अगर अपनी जिंदगी को मुश्किल बनाए या फिर उसके साथ साथ एक इस तरह की फजा कायम करें कि जिससे इस अजीबो गरीब किस्म के मुकाबले के अंदर कुछ नया ट्रेंड गोया आप कायम करना चाह रहे हो, तो उसका कोई एंड नहीं है ना। देखिए वो जो लंबी लंबी गाड़ियों वाले थे वो पीछे रह गए, उन्होंने कहा हम हेलीकॉप्टर ले आते, अब आगे जो भी दुनिया आगे जाएगी कुछ नए ट्रेंड्स नई नई चीजें वो इंट्रोड्यूस होती चली जाती हैं। तो उसके बजाय अगर इंसान, लेकिन जब सारे एक दौड़ में लगे हो ना, तो जो बंदा उस दौड़ से निकल कर होते हुए सब कुछ, आपको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बहुत कुछ अता फरमा रखा है, और आप चाहें तो आप भी गाड़ियां हेलीकॉप्टर्स ये वो सब कुछ आप हायर करके उस शादी के फंक्शन को कीमती से कीमती महंगा तरीन बना सकते हो, लेकिन उसके बावजूद आप ये फैसला करें कि नहीं जी हमने ऐसा नहीं करना, हम वो रकम किसी पॉजिटिव एक्टिविटी के अंदर लगा देंगे, हम वो रकम खुदा के बंदों की फलाह बहबूद के लिए खर्च कर देंगे, या आप वही करें कि हम अपने यही जो बच्चे बच्चियां हैं हम इनको मजीद आगे
सेटल करने के लिए इनके ऊपर उस रकम को खर्च कर लेंगे और अपने एक अच्छे मुनासिब अंदाज में अपनी खुशी का इजहार भी करेंगे, अपने दोस्त अहबाब को बुलाएंगे, खाना खिलाएंगे, अच्छे तरीके से उनकी दावत का एहतमाम करेंगे। तो आप जो थोड़ा सा बाकी उस माहौल से और अपने उस कैटेगरी के लोगों से मुख्तलिफ जब ये कदम उठाते हैं ना, तो फिर आपके एक अलग से पहचान बनती है। वो तो है ना, वो जो फॉलोअर्स वाली बात है, जैसे वो भेड़ चाल के अंदर चलते रहना, ये तो कोई कमाल नहीं है ना भाई। सारे कर रहे हैं तो हमें भी करना पड़ेगा, ये कमाल नहीं है। सारे कर रहे हैं और आप समझते हैं कि नहीं, ऐसा होना नहीं चाहिए, तो फिर आप पहला कदम उठाएं, आप कदम उठाएं अपने खानदान के अंदर, अपने इलाके के अंदर, अपनी फैमिली के अंदर, अपने दोस्त अहबाब के अंदर, कि आपने शादी की जो ऐसी रसूमात हैं कि जो गैर जरूरी भी हैं, गैर शरी भी हैं, उनसे बचना है। तो उसका फायदा ये होगा कि आपकी उस अमल को देख कर कि दीगर लोगों के दिलों के अंदर भी ये जज्बा पैदा होगा और वो भी इस भीड़ चाल से निकलने के अंदर कामयाब हो पाएंगे। जो बेचारे पहले भी ये सोचते हैं मगर जुर्रत नहीं कर पाते, हिम्मत नहीं कर पाते, उनके अंदर इतना सेल्फ कॉन्फिडेंस नहीं होता कि वो एक चीज को गलत समझते हैं मगर उसके बावजूद वही करते रहते हैं, बिकॉज इफ दे स्टॉप बाकी लोग क्या कहेंगे। वो उन लोगों के डर और खौफ की वजह से ये भूल जाते हैं कि लोग तो किसी हाल में खुश नहीं होते, और हम जो अमल करते हैं वो हमारे साथ हमेशा के लिए रह जाता है और हमें अल्लाह के हुजूर उसके हवाले से जवाबदेह होना पड़ता है। अच्छा, शादी पे किन किन चीजों के अखराजात होते हैं? मिसाल के तौर पे बारात है, वलीमे की तकरीब है, ये दो तो एक बुनियादी जो बड़े आपके इवेंट्स हैं उसके अखराजात होते हैं, जिसमें आपको बहुत ज्यादा अखराजात होते हैं, खर्चा किया जाता है। और उसके अलावा अब मजीद जो चीजें हैं वो फिर मुख्तलिफ रस्में आ गई, मेहंदी की है, मायूं की है, पता नहीं ये है वो है, वो दीगर फिर जितनी रस्में आप ऐड करते चले जाएं, लेकिन ये मैं दो वो कह रहा हूँ कि जो बुनियादी तौर पे तकरीबन हर कोई इस इन तकारीब का एहतमाम कर रहा होता है, तो फिर उसके अंदर ज्यादा एक कंपिटिशन होता है, एक मुकाबला होता है कि हमारे बारात इतने ज्यादा लोगों पर मुश्तमिल थी, या हमारे तकरीब वो फलाने महंगे तरीन होटल के अंदर हुई। वहाँ हमारे यहाँ मीरपुर के अंदर एक होटल था जिसके अंदर कोई 500-700 बंदे आते थे, और वो उस वक्त भी बड़ा कीमती समझा जाता था, मगर पिछले कुछ अरसा कबल वो डैमेज हुआ, और उसके बाद उन्होंने नई जगह पे उससे बड़ी बिल्डिंग हजारों लोगों को फैसिलिटेट करने के लिए वो नई बिल्डिंग बनाई, और वो भी उनकी उसी तरह से बुक होती है, उससे ज्यादा वहां पे होता है, कि ताकि अब ये जो एक दौड़ लगी है ना कि हमारे यहाँ इतने ज्यादा बंदे हमने बुला लिए हैं, और फिर इतनी महंगी जगह पे है, अब वो बारात की तकरीब हो या वलीमे की तकरीब हो, तो ये उसके उतने ज्यादा अखराजात भी बढ़ते चले जाते हैं। खाना खिलाना, लोगों की दावत करना एक अच्छा अमल है, लेकिन अगर उसके अंदर ये अंसर शामिल हो जाए कि हमारी ज्यादा वाह वाह होगी जितने ज्यादा लोग हम बुलाएंगे, तो वो बसा औकात हासिल नहीं हो पाता जो आप हासिल करना चाहते हैं। वो वक्ती तौर पे तो लोग दो चार दिन बातें करेंगे, लेकिन बात के अंदर और बल्कि वहीं पे बैठे बैठे वो कोई ना कोई नुक्स निकाल के उठ के जाते हैं वहां से। वो जाहिर है बात आपके सामने आके हो सकता है वो ये भी कहेंगे मलिक साहब कमाल कर देता है, चौधरी साहब क्या बात है, इतना बड़ा फंक्शन और ये और हो, और साथ ही जब आप वहां से हटेंगे वो जो साथ बैठे हुए उनको कहें देखा किस तरह अपने ज्यादा से ज्यादा लोगों के सामने शो ऑफ कर रहा है, और अंदर से इसकी क्या हालत है इसको हमने अच्छी तरह से जानते हैं, इसके पास तो कुछ भी नहीं होता था, पता नहीं कहाँ कहाँ से इसने हड़प किया माल, और फलाने का भी हड़प किया, फलाने का भी हड़प किया। तो वो आपके ऊपर बातें ही करेंगे आप जिनको इम्प्रेस करने की कोशिश कर रहे हैं, और उसके अंदर आप अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो फरमाया ना, वला तुबज़्ज़िर तबज़ीरा, यानी आप खर्च करें, आप अपनी खुशी को सेलिब्रेट करें, खुशी का एहतमाम करें, लेकिन फजूल खर्ची से बचें। फजूल खर्ची किसी भी हवाले से मुनासिब नहीं है और माकूल मामला नहीं है, फजूल खर्ची से इंसान को बचते रहना चाहिए, और यही हमारे अपने लिए फायदे का बायस है। फजूल खर्ची कितना बड़ा मामला होता है, फरमाया इन्नल मुबज्जिरीन ना कानू इख्वान शयातीन, फजूल खर्ची करने वाले शयातीन के भाई करार दिए गए। अच्छा देखिए, दीन के मामले के अंदर भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अब कोई बंदा वुजू कर रहा है तो वो वुजू करते हुए हद से ज्यादा पानी को इस्तेमाल ना करे। अर्ज किया गया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसके अंदर भी फजूल खर्ची है, फरमाया इसके अंदर भी फजूल खर्ची है, जितनी आपको नीड है, जितनी जरूरत है, अगर किसी की ज्यादा जरूरत है वो उस जरूरत के मुताबिक
उसके ज्यादा हल्का यह अहबाब है वाकई में है, वो उनको दावत देता है, उनके लिए एहतमाम करता है बजा। लेकिन अगर एक शख्स की जरूरत उतनी नहीं है, वो सिर्फ लोगों को इम्प्रेस करने के लिए और फिर अपनी बिसात से बढ़कर वो खर्च करने की कोशिश करता है ताकि लोग उससे मुतासर हो जाएं, तो लोग भी नहीं खुश होते और अपना भी इंसान नुकसान कर बैठता है। इसी तरह से जो एक और बड़ा खर्चा शादी के मौके पर किया जाता है जिसकी बड़ी ज्यादा अहमियत होती है, वो दूल्हा दुल्हन के जो लिबास है। ऐसे ऐसे लोग हैं कि वो एक फंक्शन के लिए जो लिबास उन्होंने पहनना है वो लाखों रुपए उसके ऊपर लगाए जाते हैं, और फिर दोबारा आपने वो कपड़ा पहनना तक नहीं है, दोबारा आपने उसको जेबतन नहीं करना, इस्तेमाल नहीं करना, लेकिन सिर्फ इसलिए कि लोगों के सामने पता चले कि बहुत ही कीमती लिबास है, बहुत ही महंगा लिबास है, आप उसके ऊपर इतना ज्यादा खर्च करते हैं, वो उस वक्ती एक शोशा के लिए, उसका और क्या मकसद हो सकता है। अब देखिए ना, कुछ लिबास होते हैं, चले कुछ नाम के लिबास होते हैं, कुछ कोट्स हैं, कुछ दीगर चीजें, आप उनको इस्तेमाल करते हैं, बट यू यूज देम फॉर टाइम, कोई फ्यू मंथ्स आप उनको इस्तेमाल कर लेते हैं, कुछ चंद साल इस्तेमाल कर लेते हैं, आपने कदर महंगी चीज ले ली, लेकिन आपने कहा कि एक बार ली है, अच्छी ली है, कई महीने कई साल इसके अंदर गुजर जाएंगे। लेकिन यहाँ पे जो महंगी तरीन, यानी एक एक लिबास बसा का 10-10 लाख, 5-5 लाख, 8-8 लाख उसको किया जा रहा है, और उससे, और ये वो तमाम चीजें हैं कि जिनकी वजह से शादी में डिले होता है, निकाह में ताखीर होती है, बच्चियां बच्चे मुंतजर होते हैं कि उनकी शादियां हों, लेकिन वो चीजें कि जिनकी वजह से निकाह में शादी में ताखीर हो रही होती है, उनमें से ये एक बहुत ज्यादा वजह वो ये अखराजात हैं। इस तरह के अखराजात की वजह से शादियों के अंदर ताखीर होती है, और ये वो चीजें हैं जो बसा औकात हमने खुद पे तारी कर ली है। यानी अगर कोई इंसान एक कदम उठा लेता है, क्या होगा, ज्यादा से ज्यादा लोग बातें करेंगे, तो क्या है, लोगों क्या है, उन्होंने आपकी शादी के अंदर आके पैसे देने, उन्होंने आके आपको साथ सपोर्ट करना, उन्होंने आके आपके जो हॉल्स आपने बुक कराने उसके अंदर आपको पैसे देने, कुछ भी नहीं करना, वो 5 मिनट के लिए, घंटे दो के लिए जो उन्होंने आना है, उसमें आके खाना वाना खा के दो चार बातें करके उन्होंने तो चले जाना है। आप अगर अपनी जिंदगी, स्पेशली द मिडिल क्लास, ये अपनी जिंदगी को अजीरन बनाते हैं कि उस मुकाबले के अंदर आकर कि जी अब एक सफेद पोश बंदा है कहेगा बेटी की शादी मैंने, वो सार उन्हें इतना कुछ किया था, अगर मैंने नहीं किया तो लोग क्या कहेंगे। और फिर उसके साथ साथ बसा औकात हमारे वर्क कोलीग्स, उसके अंदर कुछ ऐसे लोग होते हैं कि जो काफी मॉडर्न टाइप होते हैं, और उनके साथ आपकी अच्छी जान पहचान होती है, सो जस्ट टू इम्प्रेस दोज 3, 4, 5, 10 ऑफ योर फ्रेंड्स, आप बसा औकात अपने शादी के फंक्शन में इंतहाई गैर अखलाकी और गैर शरी चीजों के अंदर मुलव्वस हो जाते हैं, सिर्फ उनको इम्प्रेस करने के लिए इस किस्म का वहां पे फंक्शन का एहतमाम करते हैं कि जो इंतहाई अखलाक बाख्ता टाइप आप उसको कह सकते हैं, उसमें कोई, और उस वक्त उस माहौल के अंदर समझा ये जाता है कि सब कुछ चलता है, जबकि वही बंदा जो अपनी उस बेटी, अपने उस बेटे की शादी पे इस तरह का वो इन्वायरमेंट बना रहा है, अगर वो नॉर्मल हालात के अंदर हो तो अपनी बेटी को, अपने बेटे को ऐसी जगह पे देखे, वो कहेगा भाई ये क्या हो रहा है, इस तरह की ये हरकतें हो रही, तुम यहाँ पे मौजूद हो, तो वो ऑकवर्ड फील करेगा, वो उसको नापसंद करेगा। लेकिन शादी के मौके में सब कुछ चलता है जी, अब शादियां हैं, मातम थोड़ी है, शादी है तो इस पर तो थोड़ा बहुत तो ये फंक्शन होते ही है, खुशी के मौके, तो खुशी के मौकों को भी सेलिब्रेट करना उसको एक मुनासिब अंदाज के साथ, यही इंसान के लिए फायदे का बायस है। इसी तरह से एक और चीज जो शादी के अखराजात का और उसमें फिर ताखिर की एक वजह बनती है, वो आजकल वक्त के साथ साथ हक महर, एक तरफ हक महर और दूसरी तरफ जो जो लड़की वालों से मांगा जाता है उसके अंदर भी ये इस कदर ज्यादा मुतालबात सामने रख दिए जाते हैं कि वो बसा औकात लड़की वालों के लिए और हक महर के मामले के अंदर लड़के वालों के लिए वो मुश्किल हो जाते हैं। यानी अब आप देखें ना, अब हम कहते हैं जी शादियां नहीं होती, और जब शादी देखने के लिए जाते हैं तो वहां पे बात ये होती है कि जी अच्छा जी फिर आप हमारे लड़के के नाम क्या लगवाएंगे, क्या कुछ उसके नाम होगा, कितना मकान उसके नाम होगा, कितना सोना उसके नाम होगा, कितने जेवरात उसके नाम लगेंगे, क्या कुछ होगा, ज्यादती है ना। फिर अगर हम इस तरह से एक नौजवान है जिसने अभी अपनी एजुकेशन मुकम्मल की है, आप उससे एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो दो चार गाड़ियां भी उसके पास हों, उसके पास मकानात भी हों, उसका अच्छा बिजनेस भी सेटल हो, और फिर आपने शादी कर लिया, तो फिर उसकी तक्को को 35-40 साल में बंदा, वो उस नौजवान से तो आप अभी ये तवक्को करेंगे तो
उसके पास तो ऐसा मुमकिन नहीं होगा, और उससे फिर आप ऐसे रिश्ते ढूंढते ढूंढते दोनों तरफ से, और उधर लड़की वालों की तरफ जो नजर होती है, हम मांगते तो कुछ नहीं है, बस जो दे दे खुशी से, जितना आप देते जाएंगे ठीक है, हाँ वो फलां है उसको इतना कुछ दिया था, वो फलां लड़की ने अपने शादी के मौका के ऊपर फलां को इतना दिया था, ये भी दिया था वो भी दिया था, तो ये तमाम चीजें हम अपने लिए मुश्किलात इससे क्रिएट करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान हकीम के अंदर इरशाद फरमाता है कि या अय्युहल्लज़ीन आमनू उदखुलू फिस्सिल्मि काफ्फा, ऐ ईमान वालों इस्लाम के अंदर पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। ये एक ऐसी बीमारी है, एक ऐसी वबा है कि इसके ऊपर अच्छे खासे दीन पे चलने वाले, नमाजें अदा करने वाले, और अपनी जिंदगी के अंदर जहां तक मुमकिन हो दीनी तालीमात को अपनाने वाले, वो भी इसके शिकार हो जाते हैं और इससे निकलना उनके लिए मुश्किल हो जाता है, क्योंकि एक ट्रेंड चल रहा है और उसी ट्रेंड के मुताबिक, लोगों के अंदाज के मुताबिक जो लोग कर रहे हैं वैसा आपको भी करना पड़ेगा। उन लोगों को खुश करने और इम्प्रेस करने के लिए हम जो रब का हुक्म है उसको बसा औकात पामाल कर देते हैं, और फिर बाद के अंदर होता क्या है, आपने 8-10 लाख रुपए के लिबास एक फंक्शन के लिए वो पहन लिए, आपने हजारों नहीं लाखों पाउंड बसा औकात वो शादी के नाम पे, वो चाहे वो वलीमे की तकरीबात हों या फिर बारात की तकरीबात हों या फिर उससे कबल जो मुख्तलिफ तकरीबात हैं उनके नाम पे आपने वो खर्च कर लिए, उसके बाद फिर जो दीगर मामलात को लिखत पढ़त और इन तमाम चीज़ों को इन्वॉल्व करके आपने वो सारा कुछ कर लिया, लेकिन उससे आपकी नामो नमूदो नुमाइश तो हो गई, थोड़ी वक्ती तौर पे बल्ले बल्ले तो हो गई, वाह वाह तो हो गई, लेकिन उससे जो सुकून है और जो बरकत है वो खत्म हो जाती है। और कुछ ही अरसे के बाद अब हम अक्सर उमेशतर ये देखते हैं कि कुछ ही अरसे के बाद फिर दिलों के अंदर नाराजगियां, नाचाकियां, नफरतें पैदा हो जाती हैं, वही माल जिसकी नमूदो नुमाइश के लिए, जिसको बहुत ज्यादा बढ़ा चढ़ा के खर्च करने के लिए हमने इतनी तगोदो की थी, वही माल उस रिश्ते को खराब करने और टूट फूट के शिकार कर देने का सबब हो जाता है। उसके बजाय नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो फरमान है कि सबसे बेहतरीन और बाबरकत निकाह वो है कि जो आसानी से हो, जिसके अंदर तकल्लुफात कम तरीन हो, इंसान तकल्लुफात में पड़े बगैर अगर निकाह की हम तकरीबात को करे, मैं ये समझता हूँ कि बहुत सारे हमारे नौजवान, मैंने इट डजेंट मीन, देखें इट डजेंट मीन कि आप वैसे ही किसी को भी अपनी बेटी दे देते हैं या आप बेटे का निकाह कर देते हैं, यकीनन यू सी एवरीथिंग, बहुत सारी चीजें आप उनको मुलाहिजा करते हैं जो वाकई में जो मुलाहिजा करने की हैं, आप देखते हैं कि भाई लड़का कोई समझदार है, कोई उसको अकल व शऊर है, कोई उसने कोई थोड़ा बहुत अपने काम काज की तरफ उसका रुझान है, कोई तालीम उसने हासिल की है बुनियादी, और वो 4 पैसे कमाने के काबिल है नहीं है, बिल्कुल आप जरूर देखें, लड़की को भी देखें, उसके भी मामलात ठीक है, अखलाक किरदार तमाम चीजें लड़के की भी लड़की की भी वो ठीक है, अब ये बुनियादी चीजें अगर मौजूद हैं उसके बाद फिर अल्लाह के नाम लेके आपको इस रिश्ते को आगे बढ़ाना चाहिए, तकल्लुफात से बचाना चाहिए, तो ही सुकून हासिल हो सकता है, तो ही ये जो बहुत सारे नौजवान बच्चे बच्चियां जो बसा औकात उनके बालों के अंदर चांदनी उतर आती है और वालदेन मुंतजर होते हैं कि कब इनकी शादियां होंगी, तो ये मामलात कम हो सकते हैं और बेहतर हो सकते हैं।